हेलो दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक कैनन का 244 DW प्रिंटर है। तो इसमें जैसे पावर ऑन करेंगे, पावर ऑन करते ही इस तरह की इस प्रिंटर में आवाज़ आ रही है, कड़ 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 कड़। प्रिंटर भी रेडी होता है। फिर से देखना दोस्तों, प्रिंटर घूमता रहता है और इस तरह से आवाज़ करता रहता है। तो ये आवाज़ किस कारण से आती है, तो चलिए दोस्तों अब इसको खोलेंगे और देखेंगे ये आवाज़ क्यों कर रहा है। तो सबसे पहले इसकी पावर केबल को डालेंगे। अब इसमें ये साइड वाला कवर खोलेंगे, तो यहाँ का स्क्रू खोल लेंगे। ये स्क्रू खोलने के बाद इसके कवर को हटाएंगे। तो कवर को इस तरह से, यहाँ पर लॉक के निशान है, इस निशान पर इस तरह से ऊंचा करके लॉक को फ्री कर लेंगे। और फिर ऊपर से इसके अंदर इसको उठा के पूरा, और ये ऊपर की साइड पर भी इस जगह पर लॉक है, तो इस तरह से इसको खोल लेंगे। इस तरह से ये कवर हट जाएगा साइड वाला। अब जो इसका ये गियर बॉक्स है, तो इनको खोल लेंगे। तो इसके सभी स्क्रू को खोल लेंगे पहले तो। इस तरह से एक एक करके सभी स्क्रू को खोल लेंगे, जो भी इस प्लेट पे स्क्रू लगे हुए हैं। उसके बाद इनके गियरों को चेक करेंगे, कोई गियर टूटा होगा तो उसको चेंज करेंगे। इस तरह से सभी स्क्रू खुल जाने के बाद इसके यहाँ के इस लॉक को निकाल लेंगे। इस तरह से इस लॉक को निकाल कर साइड में रख लेंगे। लॉक निकालने के बाद इसकी जो ये पूरी प्लेट है, इसको इस तरह से खोल कर निकाल लेंगे। इस तरह से निकल जाएगी। इसके बाद इसको तो साइड में रख देंगे, और सबसे पहले इसका टोनर ड्राइव गियर को चेक करेंगे, जो गियर कार्टेज को घुमाता है। तो ये वाला गियर है वो, और इसको निकाल कर चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, ये गियर इस जगह से टूटा हुआ है, इस कारण से ये प्रिंटर आवाज़ कर रहा था। ये गियर टूट जाने के कारण से प्रिंटर आवाज़ कर रहा है, तो इस गियर को चेंज करेंगे। तो इस गियर को चेंज करेंगे, तो ये नया वाला गियर निकालेंगे और इसमें लगा देंगे। ये इसका नया गियर है, इसका कलर वैसे ब्लैक है, बाकी दोनों गियर सेम है। तो इस नए गियर को यहाँ पर सेट करेंगे इसको। देखिए दोस्तों, दोनों गियर सेम है, बाकी कलर में फर्क है। ये ब्लैक वाला है, ये वाइट है। दोनों गियर सेम पोजीशन है। तो अब इसको लगाएंगे।
तो इस तरह से इसको यहाँ पर सेट कर देंगे और इसके पीछे जो स्प्रिंग लगती है इस स्प्रिंग को भी यहाँ पर लगा देंगे। इस तरह से लगाने के बाद ये वाला गियर है तो इस गियर को भी यहाँ सेट कर देंगे और फिर ये जो प्लेट है इसको यहाँ पर सेट करेंगे। तो इस तरह से सेट कर सभी गियरों को चेक कर लेंगे एक बार, सभी अच्छी तरह से बैठ जाएंगे तो फिर इसके सभी स्क्रू को कस देंगे। इस तरह से सभी को बिठाकर और सभी स्क्रू को वापस कस देंगे। इस तरह से सभी स्क्रू कस जाने के बाद अब इसको ये वाला लॉक खोला था तो इस लॉक को भी सेट कर देंगे। ये सेट हो चुका है। अब इसमें पावर केबल लगाएंगे और चेक करेंगे इसको। ऑन करेंगे तो देखिए दोस्तों प्रिंटर घूम चुका है और जो आवाज़ आ रही थी वो आवाज़ खत्म हो चुकी है, कोई आवाज़ नहीं कर रहा प्रिंटर। अब इसमें प्रिंट निकाल कर चेक कर लेंगे। इसकी डेमो प्रिंट निकाल रिपोर्ट प्रिंट निकाल लेंगे डाटा लिस्ट वाली इस तरह से। देखिए दोस्तों प्रिंट निकल कर आ चुकी है और प्रिंटर कोई आवाज़ नहीं कर रहा। तो इस प्रकार से दोस्तों इस प्रिंटर के गियर को चेंज करते हैं और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब इसके जो ढक्कन खोला था साइड का कवर इसको वापस सेट कर देंगे। दोस्तों इसी प्रकार से प्रिंटर से रिलेटेड नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।